गाइस आज मैंने गजब का कैमरा प्रॉब्लम फिक्स किया। काहे कि दुकान पहुंचते ही पेशेंटों की लाइन लग गई और इन सारों का थोबड़े का ही सर्जरी करनी पड़ेगी, इसलिए मैं सेतिया फुर्ती के साथ काम को शुरू कर देता हूं। तो सबसे पहले ये सैमसंग A30s की थोबड़े की सर्जरी करता हूं। इसमें न्यू डिस्प्ले को फिक्स कर देता हूं, जिसके बाद ये भी चिकनी चमेली लगने लगता है और अब कुछ ही देर में मैं सस्ता सर्जरी इन सारों को कंप्लीट कर देता हूँ। तो इसके बाद पार्सल वाला भैया कुछ बॉक्स देकर चले जाते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको छुनूर छुनूर ट्राई कर लिया जाए। तो इसके बाद ये भाई साहब आ जाते हैं जिसका कैमरा लुल हो चुका है, यानी कि ये मकड़े का जाल देख रहे हैं ना, इसमें लोचा हो चुका है, इसलिए काफी देर तक इसमें मत्था पेची करता हूँ। और अब बारी है टेस्टिंग की। उड़ी बाबा, ये तो गजब का फोटो खींच रहा है।